गाइस आज मैं अपनी साइकिल का स्पीकर टेस्ट करवाने वाला हूँ। गाइस बहुत लोग के मन में ख्याल होता है कि साइकिल चलाते समय स्पीकर गिरता तो नहीं है। तो अभी मैं आप सबकी प्रॉब्लम को सॉल्व करता हूँ। अभी मैं आप सबके सामने साइकिल राइड करता हूँ और स्पीकर टेस्ट करवाता हूँ। तो गाइस मैंने इस साइकिल का स्पीकर का बटन नीचे दे रखा है। तो गाइस अभी हमारा स्पीकर कनेक्ट हो चुका है। तो गाइस अभी मैंने साइकिल के स्पीकर को सेट कर दिया है। अब गाइस मैं म्यूजिक ऑन करता हूँ। गाइस अगर आपको इस साइकिल का राइड एंड स्पीकर टेस्ट बेस्ट लगा तो कमेंट जरूर करना। मेरी मेहनत के लिए लाइक